रात थी, ठंडी हवा चल रही थी। आसमान में चांद अपनी पूरी रोशनी बिखेर रहा था। आरव अपने दोस्त की बर्थडे पार्टी में बस यूं ही चला गया था। सोचा था थोड़ी मस्ती होगी फिर घर लौट आएगा, लेकिन उस रात कुछ ऐसा हुआ कि जिंदगी भर याद रह गया। वो आई सिया, सफ़ेद साड़ी में, खुले बालों में, हवा से खेल रही थी। आंखों में गहराई थी और होठों पर हल्की सी मुस्कान। आरव बस देखता रह गया, जैसे वक्त वहीं थम गया हो। सिया पास आई और बोली, तुम्हारी आंखों में कुछ है, जैसे कोई कहानी छिपी हो। आरव हंस दिया, पर दिल के अंदर कुछ हिल गया था। उसने बस इतना कहा, शायद वो कहानी तुमसे शुरू होने वाली है। रात बढ़ती गई, संगीत बजता रहा, लेकिन दोनों के बीच खामोशी में भी बहुत कुछ कहा गया। चांद की रोशनी में सिया की आंखें और भी चमक रही थी। हर नज़र, हर मुस्कान जैसे कोई नशा हो, ऐसा नशा जो उतरने का नाम ही ना ले। सिया ने धीमे से कहा, कल मैं यहाँ नहीं रहूँगी, पर अगर कभी मुझे याद करो तो चांद को देख लेना, मैं वहीं रहूँगी। सुबह हुई, पार्टी ख़त्म हो गई। सिया कहीं नहीं थी, बस उसकी खुशबू, उसकी हंसी और उसकी आंखों का नशा आरव के दिल में रह गया। आज भी जब चांद निकलता है, आरव बालकनी में खड़ा होकर आसमान की तरफ देखता है और हल्की सी मुस्कान के साथ कहता है, सिया, तेरा नशा अब भी मेरी सांसों में है। वो रात छोटी थी, पर उस रात ने आरव की ज़िंदगी में ऐसा नशा छोड़ दिया जो अब तक नहीं उतरा। 3 साल बीत चुके थे। आरव अब पहले जैसा नहीं रहा। चेहरे पर मुस्कान कम, आंखों में सन्नाटा ज़्यादा था। वो अब भी हर रात छत पर जाकर चांद से बातें करता, जैसे कोई वादा निभा रहा हो। एक दिन दफ्तर से लौटते वक्त अचानक उसकी नज़र एक कैफ़े पर पड़ी। वहीं कोने की मेज पर कोई बैठी थी, सफ़ेद साड़ी में, वही मुस्कान। आरव की सांसें रुक गई। सिया, वो भाग कर गया जैसे सालों का सन्नाटा टूटा हो। सिया, तुम जिंदा हो? सिया ने बस देखा। आंखों में वो पुराना नशा था, पर अब उनमें कुछ और भी था, गम। वो बोली, मैं कभी मरी नहीं थी आरव, बस गायब हो गई थी, एक सच छिपाने के लिए। आरव ने कांपती आवाज़ में पूछा, कौन सा सच? सिया की आंखों से आंसू बहने लगे। वो बोली, मैं उस रात पार्टी में किसी की होने जा रही थी, लेकिन जब तुमसे मिली मेरा दिल पहली बार किसी के लिए धड़कने लगा, पर मैं किसी और की मंगेतर थी, उस आदमी की जिसने मुझे अपनी दुनिया से काट दिया। आरव के कदम लड़खड़ा गए। उसने बस कहा, तो अब? सिया ने उसका हाथ थाम लिया। अब मैं आज़ाद हूँ, पर टूटी हुई हूँ। मैं लौट आई हूँ क्योंकि मेरी सांसें अब भी तुम्हारे नाम से चलती हैं। आरव ने उसे कसकर गले लगा लिया। उस पल में वक्त, दर्द, वक्त की दूरी सब मिट गया। बस 2 दिल थे जो फिर से धड़क उठे थे। लेकिन तभी दूर से एक कार रुकी। उसमें वही आदमी था, सिया का पुराना मंगेतर। उसकी आंखों में गुस्सा था और होठों पर ठंडी हंसी। तो यही है तुम्हारा नशा सिया? वो बोला और बंदूक उठाई। सिया आरव के सामने खड़ी हो गई। एक गोली चली और फिर सब कुछ धुंधला हो गया। गोली चली, सन्नाटा छा गया। आरव की आंखों के सामने सिया गिर पड़ी। उसके सीने से खून बह रहा था। आरव ने उसे बाहों में लिया, कांपती आवाज़ में बोला, सिया, कुछ मत बोलो, कुछ नहीं होगा तुम्हें। सिया मुस्काई, वही पुरानी मुस्कान, वही नशा, पर अब उसमें दर्द की चमक थी। वो बोली, आरव, मैंने कहा था ना, अगर मुझे याद करना तो चांद को देखना। आरव की आंखों से आंसू रुक नहीं रहे थे। वो बार बार कह रहा था, तुम्हें कुछ नहीं होगा सिया, मैं सब ठीक कर दूंगा। तभी पीछे से पुलिस की गाड़ियों की आवाज़ आई। सिया का मंगेतर पकड़ा गया, पर आरव को अब किसी कानून से मतलब नहीं था। उसकी पूरी दुनिया उसकी बाहों में थी। सिया ने कांपते हुए हाथों से आरव का चेहरा छुआ। जानते हो आरव, जब पहली बार तुम्हें देखा था ना, तो लगा था मैंने खुद को देख लिया। तुम वही खामोश नशा हो जो मेरे हर दर्द को भुला देता है। उसने अपनी आखिरी सांस ली और फुसफुसाई, मुझे वहीं मिलना जहाँ चांद सबसे ज़्यादा चमकता है। और उसकी पलकों के नीचे वो नशा सदा के लिए सो गया। सालों बीत गए। आरव अब शहर से दूर पहाड़ों में रहने लगा। हर रात वो चांद को देखता है और धीरे से कहता है, सिया, तू आज भी मेरी सांसों में है, तेरा नशा आज भी नहीं उतरा। अमर है ये कहानी, क्योंकि कुछ मोहब्बतें मरती नहीं, बस नशा बनकर ज़िंदगी में रह जाती हैं। 5 साल बीत चुके थे। आरव अब पहाड़ों के बीच एक छोटे से कॉटेज में रहता था। न शहर का शोर, न लोग, बस वो चांद और सिया की यादें। हर रात वो अपनी डायरी खोलता, जिसमें सिया की आखिरी मुस्कान जैसे हर शब्द में बस गई थी।
पर एक दिन कुछ बदला। पास के स्कूल में एक नई टीचर आई, मायरा। पहली मुलाकात में ही जब मायरा मुस्काई, आरो को दिल में वही सिरहन महसूस हुई। वो नशा, वही मासूम आंखें, वही ठहराव। वो खुद से बोला, नहीं, ये सिया नहीं हो सकती। पर दिल ने कहा, तो फिर ये एहसास क्यों, वही है। धीरे धीरे आरो और मायरा में बातें बढ़ी। वो कॉफ़ी पीने आए, बारिश में भीगे, और एक दिन मायरा ने कहा, तुम्हारी आंखों में बहुत गहराई है, जैसे कोई दर्द छिपा हो। आरो बस मुस्कुरा दिया। वो वाक्य बिल्कुल वही था जो सिया ने सालों पहले कहा था। उसी रात आरो ने आसमान की तरफ देखा और बोला, सिया, क्या ये तुमने ही भेजी है किसी नए रूप में मेरे पास? हवा चली, बादल हिले और चांद ने जैसे फिर से मुस्कुरा दिया। धीरे धीरे मायरा उसके दिल में उतरने लगी। वो सिया नहीं थी, पर उसकी मौजूदगी ने आरो के घावों को भर दिया। एक दिन मायरा ने उसका हाथ थामकर कहा, कभी कभी पुराने नशे को भी मिटाने के लिए जिंदगी नया नशा भेज देती है। आरो ने उसकी आंखों में देखा और पहली बार मुस्कुराकर बोला, शायद यही मोहब्बत की असली खूबसूरती है, मरती नहीं, बस रूह बदल लेती है। नशा तेरी आंखों का अब एक याद नहीं रहा, वो आरो की नई सांस बन गया था। रात थी, हल्की बारिश हो रही थी। आरो और मायरा पहाड़ी झोपड़ी के बाहर बैठे थे। आसमान में चांद बादलों के बीच छिपा था, जैसे किसी पुराने राज को सुनना चाहता हो। मायरा ने धीरे से पूछा, आरो, तुम्हारी डायरी में जो नाम है सिया, वो कौन थी? आरो के दिल की धड़कन थम गई। वो मुस्कुराया, पर आंखें नम थी। धीरे धीरे बोला, सिया, वो मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खामोशी थी और सबसे गहरा नशा भी। उसने पूरी कहानी सुनाई, कैसे वो रात मिली, कैसे सिया गई, कैसे उसकी आखिरी सांस भी आरो का नाम लेकर रुकी थी। मायरा की आंखों में आंसू थे। वो बोली, शायद सिया ने तुम्हें मुझसे मिलाने के लिए ही विदा ली थी। आरो ने उसकी ओर देखा। वो बात साधारण थी, पर एहसास बेहद गहरा। उसने मायरा का हाथ थामा और बोला, तुम जानती हो मायरा, जब पहली बार तुम्हें देखा था तो मुझे सिया की आंखों का वही नशा महसूस हुआ, पर अब समझ आया, वो नशा किसी चेहरे का नहीं था, वो मेरी रूह की प्यास थी। मायरा मुस्कुराई, शायद तेरी रूह ने अपनी जोड़ी ढूंढ ली है आरो। तभी आसमान से बिजली चमकी और बादलों के बीच से चांद निकला। उसी पल आरो ने सिया की आवाज़ सुनी, हल्की सी हवा में गूंजती, आरो, अब मैं चैन में हूँ, क्योंकि तू फिर से मुस्कुरा रहा। हवा थम गई, चांद और भी चमक उठा। आरो की आंखों से आंसू बहे, पर इस बार वो आंसू दर्द के नहीं, सुकून के थे। उसने आसमान की तरफ देखा और कहा, सिया, तेरा नशा अब भी मेरी रूह बन चुका है, और मायरा, तू उस रूह की नई सांस। मायरा ने उसका हाथ कसकर पकड़ा। दूर चांद की रोशनी उन दोनों पर पड़ी और उस पल ऐसा लगा जैसे दो अधूरी रूहें आखिरकार एक हो गईं। नशा तेरी आंखों का अब बस कहानी नहीं रहा, वो एक एहसास बन गई थी जो हर जन्म, हर सांस में जिएगा। कई साल गुजर चुके थे। पहाड़ों पर अब आरो और मायरा का छोटा सा घर था। दीवारों पर किताबें, खिड़कियों से आती धूप और हर सुबह चाय की प्याली में सुकून की खुशबू। आरो अब बुजुर्ग हो चला था, पर उसकी आंखों में अब भी वही गहराई थी, वही पुराना नशा जो अब दर्द नहीं बल्कि सुकून का नशा बन चुका था। मायरा अक्सर उसे छेड़ती, कभी कभी लगता है सिया अब भी हमारे आसपास है। आरो मुस्कुराकर कहता, ओ मायरा। हर बार जब चांद थोड़ा और चमकता है तो समझ लो सिया मुस्कुरा रही है। एक रात जब आसमान तारों से भरा था, आरो अपनी पुरानी डायरी खोली, वही जिसमें सिया की कहानी थी। उसने आखिरी पन्ने पर लिखा, मोहब्बत वो नहीं जो किसी एक चेहरे से जुड़ी रहे, मोहब्बत वो है जो रूह से निकले, रूह तक पहुँचे। सिया मेरी याद थी मायरा, मेरी मंजिल। फिर उसने आसमान की तरफ देखा। हल्की हवा चली और चांद की रोशनी उसके चेहरे पर पड़ी। मायरा ने धीरे से कहा, आरो, चलो अब सो जाओ। वो मुस्कुराया और बोला, हाँ मायरा। अब शायद सिया भी इंतज़ार नहीं कर रही होगी। और उस रात आरो की सांसें धीरे धीरे थम गई। चांद और ज़्यादा चमक उठा, जैसे किसी पुरानी आत्मा ने अपनी अधूरी मोहब्बत पूरी कर ली हो। सुबह मायरा ने आसमान की ओर देखा और कहा, अब तुम दोनों साथ हो,
जहाँ चाँद सबसे ज़्यादा चमकता है। नशा तेरी आँखों का अब हमर हो चुका था। एक रूह से शुरू हुआ प्यार दूसरी रूह पर ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि हमेशा के लिए ज़िंदा हो गया।